सब क्या लगता है आपको कि अब देखिए चुनाव पर किसानों का रुख, सरकार ने मांगे मान ली, तो आपको क्या लग रहा है उत्तर प्रदेश के किसान को जो सरकार ने, जो कौशल किशोर से आप कह रहे हैं, इनकी सरकार कह रही है कि हमने ये चीज तमाम चीजें दे दी किसानों को, तो आपको लगता है कि किसान नाराज है? देखो, कागजू में दे दी होगी, किसान के पास तक तो गई नहीं भाई। जी, किसान को तो एमएसपी चाहिए, उसकी फसलें आधे रेट में बिखरी है आज, उसको भाव चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा। जी, तो कागजू में शायद दिल्ली की चमकीली कोठरियों में मिल रहा होगा कागजू में, लेकिन यहाँ नहीं मिल पा रहा। जी, कौशल किशोर साहब। नहीं, प्रैक्टिकल में मिल रहा है लोगों को। आप देख लीजिए कि इसीलिए बड़े पैमाने पे जन समर्थन मिल रहा है। वास्तव में लोगों को आप देख रहे होंगे कि 80% जनता को मुफ्त में राशन मिल रहा है। अभी डबल राशन कर दिया गया है। आप प्रैक्टिकल में जाकर के देखेंगे, लड़कियों की शादी हो रही है। जी, पहले 10,000 रुपये मिलता था एक विधानसभा क्षेत्र में 10 लड़कियों की। अब जो है जितनी भी गरीब लड़की हैं उनको 20,000 रुपये अगर वो आवेदन करते हैं। मुख्यमंत्री वैवाहिक योजना में 51,000 रुपये खर्च कर रही। मजदूरों की लड़कियों की शादी में 75,000 रुपये 2 लड़कियों की शादी में हमारी सरकार देने का काम कर रही है। तो वो प्रैक्टिकल में लोगों को मिल रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जनता की तरफ से आवाज़ आ रही है, जनता की तरफ से आ रही है। फिर से इस बार बीजेपी सरकार, योगी सरकार, ये तो जनता का समर्थन है। और जनता को वो जरूरत की चीज़ें वास्तव में जरा देखिए, जिन लोगों के घर अभी टाइम बाउंड कार्यक्रम है कि 15 अगस्त 2022 यानी आज़ादी के 75 साल पूरे होने पर हिंदुस्तान में एक भी कच्चा घर नहीं रहेगा। जिन लोगों के घर की जरूरत है उनको आवास मिलेगा। ये टाइम बाउंड कार्यक्रम। ठीक है, ये आपका कहना है। ठीक है साहब, बताइए। देखो, कागजू पे काम ये करते रहते हैं, लेकिन धरातल पे काम है नहीं, और वही आप रिजल्ट देख रहे हो। और गुंडागर्दी से काम चलने वाला है नहीं। ये कहते हैं कि भाई गुंडागर्दी खत्म होगी, भाई सरकारी गुंडागर्दी ले आए और प्राइवेट गुंडागर्दी खत्म करने की बात कर रहे हैं जी, तो वो तो काम चलेगा नहीं। धरातल पे कुछ नहीं है, निपट गया इनका केस पूर्ण रूप से। जी, नहीं, ये कह रहे निपट गया मामला। नहीं निपट गया, ये तो हमारे मित्र हैं और ये आ जाए अपना जी भी हमारे ही साथ है। अच्छा, आप ही के साथ है? आ जाइए, आप किसके साथ? छोड़ छाड़ कर अपना आ जाओ, इनका केस निपटेगा। अपना छोड़ कर आ जाना चाहिए। हमने कहा कि ये आदमी ठीक है ये, लेकिन पार्टी गलत चुन ली। जी, अपना जितने दिन काम चलाना चला लो, अपना निगाह रखो दूसरी जगह। ये देखिए नया फॉर्मूला दे रहे हैं। हमारे मित्र हैं, इसके पहले भी बोल चुके हैं कि मैं एक कानून के खिलाफ हूँ, बीजेपी के खिलाफ नहीं हूँ। वोट भी इनका बीजेपी अच्छा, इनकी क्या सरकार है? में जाएगा। ये तो कह रहे वोट भी बीजेपी में जाएगा। इनकी क्या सरकार है? जी, सरकार तो मोदी सरकार है। मोदी सरकार को चलाती है कंपनियां। जी, ये है मामला। चंद्रशेखर, आप बताइए क्या दिखते हैं आपको? युवाओं को लेकर आप चलने की बात करें, मैंने कहा कि अभी तक आपने यही साफ नहीं किया। आपके इस चुनाव में भूमिका क्या होगी? किसके साथ लड़ेंगे? अकेले लड़ेंगे? क्या करेंगे? टिकैत साहब के साथ जाएंगे? कौशल किशोर साहब के साथ जाएंगे? किसके साथ जाएंगे? कौशल जी भाई, जी, और इनसे क्या कहें, ये तो ये सरकार में नहीं है कुछ भी। इनको ये बेइज्जत कर दिया था एक बार। ये तो नहीं, आपका रुख मैं क्या होगा? कह रहा हूं? आपका रुख क्या होगा? रुख हमारा, हम नौजवानों को तमाम तरह से जो परेशान है उन लोगों को। आज देखिए, मैं लखनऊ रात पहुंचा था जी, 69,000 शिक्षक भर्ती वाले बैठे हुए। मुख्यमंत्री जो आश्वासन दिया करेंगे, नौजवान सबसे ज्यादा जो है बेरोजगारी जो है बढ़ी हुई, और सबसे ज्यादा पीड़ा में नौजवान है। महिला समाख्या की बहनें बैठी हुई हैं, उनकी नौकरियां छीन ली है। तो महंगाई पे लगाम नहीं है, और कानून व्यवस्था के नाम पे तो उत्तर प्रदेश सब कुछ जीरो हो गया। तो जनता भी ढूंढ रही है कि किस तरह से मुक्ति मिले सरकार से। अभी कोई बात नहीं करेगा, लेकिन आप समझिए ना कि जो हुआ है प्रयागराज में, सामूहिक रूप से 4 दलितों की हत्या हुई है जी, और कानून व्यवस्था ठीक है। जी, कौशल किशोर साहब क्या कहेंगे आप? देखिए, मैं आपको बता दूं, चाहे महंगाई की बात कौन रहा, विपक्ष बात कर रहा है महंगाई के सवालों को लेकर के। वास्तव में जनता महंगाई के सवालों पर कोई बात ही नहीं कर रही है, क्योंकि महंगाई उसके लिए ये है ही नहीं प्रैक्टिकल में। आप देख रहे हैं 12 रुपये लीटर पेट्रोल का और डीजल का दाम घटा दिया सरकार ने। अब और जो चीज़ें ज़रूरत की है वो सरकार उनको दे रही है। 80% जनता को मुफ्त में राशन मिल रहा है। वैक्सीन लगवाने पर 1 लीटर उनको तेल भी मिलने का काम हो रहा है। अब चीनी भी दे रही है हमारी सरकार, उनको दे रही है। ज़रूरत की चीज़ें उपलब्ध कराने का काम कर रही है। इलाज मुफ्त में कर रही है। सारी वो सुविधाएं जो जनता को मिलनी चाहिए वो हमारी वो दे रहे हैं आप, लेकिन इन लोगों को नहीं दिख रही है। अब इन लोगों को नहीं दिख रही है, इनके लोगों को भी मिल रही है। मैं गारंटी दे रहा हूँ, इनके लोगों को भी मिल रही है। इसलिए इनके जो समर्थक हैं, जब वोट आएगा तो वो कमल का बटन ही दबाएंगे। वीरेश, आपके पास एक आखिरी सवाल बताइए।
मैं चंद्रशेखर जी से पूछना चाहता हूं कि एक सवाल सबके जहन में रहता है कि रावण कोई अपने बेटे का नाम नहीं रखता, आपने रावण टाइटल क्यों लगाया? और सब जनता जानना चाहती है, रावण से आप प्रसिद्धि पाना चाहते थे, क्या चाहते थे? मैं तो आपके साथी को बता चुका हूँ कि मैंने नहीं लगाया, मीडिया ने दिया तो मैंने स्वीकार कर लिया। जब मुझे लगा कि इसका फायदा दुरुपयोग ना, पढ़ा लिखा हूँ ना, वो गुंठा टेक दलित नहीं हूँ कि किसी को फायदा उठवा दूं। तो जब मुझे लगा कि इसका फायदा सरकार के लोग उठाएंगे, क्योंकि उन्होंने ठेका ले लिया है कि राम के नाम पे भी घोटाला करेंगे और किसान के नाम पे भी घोटाला करेंगे, मजदूर के नाम पे घोटाला करेंगे, तो तब हमने तय किया कि नहीं, इससे सुरक्षा करनी पड़ेगी। तो हमने कहा कि भाई ये नाम आप यूज मत करो। तो हमारा नाम चंद्रशेखर आजाद है, अब नाम से कुछ होने वाला भी नहीं है ना। चंद्रशेखर, अब ये तो बता दीजिए, मैं एक शुरुआत से बात कर रहा हूँ, कहाँ जाएंगे, किसके साथ चुनाव लड़ेंगे? अरे जनता के साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। अभी तो बीजेपी के लोग चुनाव में दम ही नहीं दिखा पा रहे हैं, हालात बहुत खराब है। सच ये है कि जनता विकल्प ढूंढ रही है, मजबूती से कोई विकल्प बन जाएगा तो जनता बदल देगी और दोबारा मौका नहीं आने देगी जनता, क्योंकि देख चुकी